नमस्कार, मैं न्यूज़ रिपोर्टर प्रेमलता। आप देख रहे हैं TD24 न्यूज़। इस वक्त मैं मौजूद हूँ दिल्ली के मंडावली क्षेत्र में विनोद नगर के चिल्ड्रन पार्क में। यहाँ हमारे साथ कुछ भाई लोग बैठे हुए हैं। देखिए, आइए इनसे बात करते हैं। सर, 2024 में कौन प्रधानमंत्री बनेगा? मोदी जी। आपको क्यों लगता है मोदी जी बनेंगे? काश 10 साल पहले बन जाते तो देश की स्थिति और होती कुछ। पर देश के हालात देख के तो कोई कह ही नहीं रहा है कि मोदी जी बनेंगे। कौन कह रहा है? ऑपोजिशन वाले कह रहे होंगे। उनका कोई है? अल्लाह जो सबसे ऊपर। बदल तो नहीं जाओगे? नहीं, कैसे बदल जाएंगे? कोई झोली लेके आएगा? अरे वो छुरी लेके आए भाई। झोली लेके आएगा, कोई झोली में से कुछ निकालेगा। हम उस इलाके के आदमी हैं जो साला यदि तलवार वगैरह नहीं होती ना, पत्थर से ही काम चला लेता है, अपने घर में घुस जाता है। हम डरपोक आदमी नहीं है। चलिए। से पहले इतने आप चौड़े को बोल सकते थे? नहीं भैया, नहीं। ये तो आपको भी सच्चाई दिख रही है, पब्लिक को दिख रही है, सबको दिख रही है। बाकी आजकल तो सारे चैनल हो रखे हैं, ले आके मुंह में लगा देते हैं। किसको चाहते हो, किसको चाहते हो? अरे किसको चाहेंगे? जो काम करे उसको चाहेंगे। आपसे असलियत सुनना चाहते हैं कि देखिए, हम किसी की चापलूसी नहीं कर रहे, बिल्कुल ना हमें किसी से कोई मतलब। ठीक है। हम निष्पक्ष एक बात जानना चाहते हैं। हाँ। कि आप ये बताइए क्लियर कि मोदी जी ने जो 2014 के बाद में किया है, हाँ, आपका सीना चौड़ा होता है? बिल्कुल चौड़ा होता है जी। वो तो 56 बता रहे, हम तो 66 अपना बताएंगे कि हमारा डबल 6 सीना है। वो तो 56 ही बता रहे हैं कि मोदी जी के आने के बाद हमारा 66 से भी ज़्यादा हो गया। सर, उन्होंने भारत जोड़ो यात्रा निकाली थी, उसमें लोगों का कहना है कि हम तो राहुल गांधी जी को प्रधानमंत्री बनाएंगे। नहीं, वो उनको तो सुनो, जो विरोधी है ना वही कर रहे हैं, बाकी कोई नहीं कर। जो समझदार है, जितने समझदार लोग हैं, वो सिर्फ मोदी जी को याद कर रहे हैं। बेचारे ने इतने किलोमीटर पैदल चला, उसकी यात्रा कौन पैदल चला? उससे ज़्यादा हम रोज चलते हैं इस पार्क में। उससे ज़्यादा हम चल लेते हैं, रोज 17-18 किलोमीटर चल लेते हैं। वो उसकी अपनी सोच है जी, उसकी सोच, उससे हिंदुस्तान नहीं बदल पाएगा। मोदी जी की सोच से हिंदुस्तान बदल रहा है और बदल जाएगा। चाइना से इतना पैसा खा गया हो, ये हमने आके बोलिए ना। क्या बोल रहे? अच्छा, एक चीज़ बताओ, अब हमारा देश अर्थव्यवस्था में 5वें नंबर पर, हाँ जी, चौथे पे भाई साहब, चौथे नहीं पे आ गया है। और अभी जो हमारा देश पिछली सरकारों के टाइम में कहीं गिनते भी नहीं थे। तो तभी तो कह रहे हैं मोदी जी, तभी तो मोदी का नाम ले रहे हैं। एक हमारे पढ़े लिखे वो आ चुके हैं, श्री 420 केजरीवाल जी। वो इतने पढ़े लिखे हैं कि अब उनकी तुलना तो किसी और से की नहीं जा सकती। 67 करोड़ मोदी जी, इन्होंने एक टारगेट बना रखा मोदी जी को, अनपढ़। कांग्रेस भी भाषा बोल रही है, ये क्या नाम है, केजरीवाल तो बोल ही रहे हैं। अच्छा, एक चीज़ बताइए, देश के विकास के लिए कम पढ़ा लिखा जरूरी है या बेहतरीन आदमी जरूरी है? बेहतरीन जरूरी है, जिसको अनुभव हो, जिसको ये पता हो, जिसके अंदर वो निर्णय लेने की क्षमता हो। कोई विदेश से पढ़ के आ जाए, उसमें अनुभव ना हो। विदेश तो खाली एक नाम मात्र है। वहाँ जो कुछ होता है विदेश में, आप अच्छे स्कूलों में क्या होता है, अच्छे स्कूलों में जो पढ़े लिखे होते हैं उनका कल्चर आप भी जानते हो, हम जानते हैं, सारे जानते हैं। विदेश की तो बात ही छोड़ दो। हाँ जी सर, किसे वोट देंगे? आप बोलिए। मैं सिर्फ मोदी जी को वोट दूंगा और किसी को नहीं दूंगा। क्यों भैया? मोदी जी ने काम कराया, भैया काम को वोट देंगे, नाम को वोट सरकारें देंगे। तो बहुत कुछ देंगी। कोई कुछ नहीं देने वाला सर। जो मोदी जी ने दे दिया अब कोई नहीं दे सकता। हम मोदी जी को खोना नहीं चाहते। अगर हमने मोदी जी को इस बार छोड़ दिया तो हमारा देश फिर 100 साल पीछे चला जाएगा। इसलिए हम तो सिर्फ मोदी जी। हम मोदी जी को वोट देंगे, मोदी जी को वोट देंगे। राहुल गांधी जी का कहना है मुझे प्रधान भी सोचूंगा। आप बताइए। आप एक बात बताइए, उनकी सरकार 60-65 साल रही, उन्होंने आज तक क्यों नहीं दिया किसी को? आज क्यों दे रहे हो? जब मोदी जी देने लग गए तो उनको याद आई किसानों की
विधवाओं की, नौजवानों की अब याद आ रही है। इससे पहले कहाँ थे वो? उनकी सरकारी थी ना, इससे पहले आप भी जानते हैं। तो आज तक क्यों नहीं दिया उन्होंने? अब क्यों दे रहे हैं? इस चीज़ का आप मेरे को बता सकते हैं कि वो अब क्यों दे रहे हैं? मैडम, हमें तो मोदी, सत्ता में किसी को तो आना चाहिए। सत्ता में मोदी जी आएंगे, मोदी जी आएंगे। मोदी जी आएंगे, मोदी जी आएंगे, बस और मोदी अगर जी आएंगे। मोदी जी जब अपनी सीट खाली करेंगे तो फिर उसके बाद योगी जी आ आए। सकते हैं राहुल जी। योगी जी, राहुल जी का तो पत्ता खत्म। राहुल जी अपने आप को युवा कहते हैं। मेरी भी और राहुल जी की उम्र एक बराबर है, 53 साल। मैं तो अपने आप वो को तो युवा कहते हैं अपने आप को। मेरे नाती पोते हो गए, उन्होंने शादी नहीं करी तो कोई युवा कहलाएंगे? मैं अपने आप को युवा नहीं कहता। मेरी और राहुल जी की उम्र एक है, मेरे नाती पोते हो गए क्योंकि मैं मेहनत करता हूँ। इसलिए वो मेहनत नहीं करते, ना वो शादी कर पाएंगे, ना कभी वो प्रधानमंत्री बन पाएंगे। हाँ जी सर, आप क्या चाहते हैं? मोदी जी। मोदी एक तो जी। जाओ कम से कम राहुल गांधी को। जिसको अपना खुद चलना नहीं आता वो उसको उसके पीछे क्यों जाएंगे? बताओ ना, खुद को चलना आए तो उसके पीछे कोई जाएगा। जब खुद आपके लिए मेहनत कर रहा है बेचारा। कौन सा मेहनत करी आज? छोड़कर यहाँ पे 70 साल में कौन सी मेहनत कर दी उन्होंने आज तक? विदेश से यहाँ पर आ गए बेचारे, विदेश से- और मेहनत कर रहे हैं आप लोग। विदेश से यहाँ आ गए तो क्या करें बताओ? वो तो अपने लिए आए हैं, तो दूसरों के लिए थोड़ा ना। मोदी जी रिटायरमेंट होंगे उसके बाद तो बना दो। मोदी जी के बाद तो और बहुत हैं, योगी हैं। योगी जी आ जाएंगे तो बुलडोजर चला देंगे। तो वो तो चलना चाहिए ना। गलत पे चला रहे हैं, सही पे तो नहीं चला रहे कहीं पे। गलत पे कर रहे हैं ना, कोई गलत कर रहा है तो उसी के लिए। विपक्ष का कहना है गलत हो रहा है, बुलडोजर चला रहे गरीब लोग, कैसे कैसे घर मकान बनाते हैं और आप बुलडोजर चला देते हो। विपक्ष तो बोलेगा ही ना, विपक्ष के सारे उन्हीं पे चल रहे हैं बुलडोजर। गलती कर रहे हैं, गलत है शुरू से ही। सवाल उनमें उनका कहना है गलत कर रहे हैं तो पकड़ के जेल में डाल दीजिए, बुलडोजर क्यों चला रहे हो? बुलडोजर इसलिए कि अगर तुम सरकारी प्रॉपर्टी को नुकसान पहुंचाओगे तो उसकी वसूली भी होनी चाहिए। ये हकीकत होनी चाहिए। ऐसा राजनेता आज तक नहीं आया जो योगी जी कर रहे हैं, और वो एकदम करेक्ट कर रहे हैं, सही कर रहे हैं। सर लगता वो है होना हिंदुओं में कुछ जान सी आई है। हाँ बिल्कुल, हिंदुओं में जान आई है, लोग बहुत कहते हैं ज़्यादा। हिंदू तो कोई मतलब है ही नहीं, सनातन नहीं, धर्म अब है, तो बहुत, हिंदू कुछ नहीं है। अब बहुत अच्छा वो ये है, और बहुत अच्छा, ज़्यादा। हिंदू राष्ट्र को लेकर क्या कहना है? हाँ जी, हिंदू राष्ट्र को लेकर क्या कहना हाँ, हिंदू राष्ट्र तो बनना ही चाहिए, और हिंदू राष्ट्र है ये एक्चुअली। अगर ऐसा नहीं होता तो ये मुस्लिम राष्ट्र घोषित हो जाता कुछ टाइम में। जो हमारे तो धीरेन्द्र शास्त्री जी हैं, हाँ जी, उन्होंने एक मिशन निकाला है कि हिंदू राष्ट्र इसको बनाना है, कागजों में भी, कागजों में। ये तो तो ये होना चाहिए। ये अच्छी बात है, होना चाहिए बिल्कुल। हिंदू राष्ट्र है, हिंदुस्तान नाम ही हिंदुस्तान है। बिल्कुल सहमत है जी। है? यूसीसी जो लागू कर दिया है उसके लेके क्या कहना है? जी, यूसीसी जो लागू किया गया है मोदी जी ने, होना चाहिए। एक देश में एक ही कानून होना चाहिए मैडम। ऐसा थोड़ा कि आप अपना दूसरा कानून चलाओ यहाँ पे। और मोमदिनों का कहना है कि महिलाओं ये को तो इंसाफ मिलेगा, जिनको तुरंत कह दिया जाता, छोड़ दिया जाता था। हाँ, तलाक, दूसरी कर ली जाती 3 थी, तलाक दे फिर हो छोड़ दिया गया। जाता, फिर दूसरी कर ली जाती थी। जी बिल्कुल, उन औरतों को इंसाफ मिलेगा। बिल्कुल मिलेगा। जब एक समान कानून लागू होगा तो सबको न्याय मिलेगा ना। लेकिन लोग तो कह रहे हैं गलत कानून आ रहा है। तो वो तो कहेंगे ही गलत कानून, उनके तो विरोध में जा रहा है वो। हिंदू तो एक ही शादी करता है, हिंदू एक ही शादी करता है। उनकी महिला तो इतनी परेशान नहीं, बेचारी दूसरी महिलाएं ज्यादा परेशान है। दूसरी महिलाएं, उन बेचारों को इंसाफ मिलेगा। उनको इंसाफ मिलेगा, बिल्कुल उनको तो इंसाफ मिलना चाहिए। हिंदू वो भी तो अगर ये- इंसान ही है, उनको भी तो हिंदू अगर ये बात सोचता है तो बहुत बेहतरीन बात सोचता है। बिल्कुल बेहतर सोचता है। चलिए, आपको क्या लगता है 2024 में कौन बनेगा प्रधानमंत्री? पता नहीं, पढ़ा लिखा नहीं। चलिए कोई नहीं। आपको क्या लगता है? वो ये मोदी जी आप। हाँ जी, क्यों लगता है मोदी जी आएंगे? देखो आज हम अच्छा काम किया जिसने, उसका तो नाम लाया गया। अच्छा काम कर रहे हैं। हाँ, कांग्रेस आएगी? क्यों आएगी कांग्रेस, बताइए। अरे बताइए सही, आप चले गए। आप बताइए। मोदी आ गया। मोदी जी आएंगे। मोदी का काम आपको कैसा? हाँ बढ़िया। बेहतरीन। हाँ बेहतर। कोई चिंता, कोई चिंता परेशानी, कोई चिंता नहीं, कोई कुछ नहीं। कोई आपको लगता तो नहीं है कि अब देश में हम डरे से नहीं सहमे नहीं सहमे से रहते नहीं, हैं? बहुत बढ़िया काम है, बहुत बढ़िया काम है। कोई डर नहीं, कोई कुछ कोई नहीं। नहीं। चलिए धन्यवाद। खत्म। देखिए यहाँ पर जो पब्लिक बैठी हुई है, मैंने सभी से पूछा और सबका यही कहना है कि 2024 में प्रधानमंत्री सिर्फ मोदी जी ही बनने चाहिए, मोदी जी के बाद योगी जी, बाकी दूसरा कोई प्रधानमंत्री नहीं बनना चाहिए। धन्यवाद जी।